ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. महाराष्ट्र शासनाने महाराष्ट्र मुद्रांक शुल्क अभय योजना 2023 जाहीर केली असून ग्राहकांना मुद्रांक शुल्क व दंडामध्ये सवलत व माफी मिळणार आहे. यासाठी आज उल्हास्नगर शहरात नागरिक आणि अधिकाऱ्यांमध्ये बैठक संपन्न झाली. यावी अनेक प्रश्नांवर चर्चा विनिमय करण्यात आले. कमी मुद्रांकावरील नोंदणीस दाखल केलेल्या अथवा न केलेल्या एकतीस डिसेंबर दोन हजार वीस रोजी किंवा त्यापूर्वी निष्पादित केलेल्या दस्तऐवजांचे मुद्रांक शुल्क भरून घेण्यासाठी राज्य सरकारने ही योजना एक डिसेंबर दोन हजार तेवीस ते एकतीस मार्च दोन हजार चोवीस या कालावधीसाठी दोन टप्प्यात आणली आहे पहिल्या टप्प्यात एक डिसेंबर दोन हजार तेवीस ते एकतीस जानेवारी दोन हजार चोवीस या कालावधीत अर्ज सादर केल्यास एक रुपये ते एक लाख इतक्या फरकाच्या रकमेसाठी मुद्रांक शुल्क आणि दंडामध्ये शंभर टक्के माफी आणि एक लाखापेक्षा जास्त मुद्रांक शुल्कावर पन्नास टक्के माफी आणि दंड शंभर टक्के माफ केला जाणार आहे तसेच दुसरा टप्पा एक फेब्रुवारी ते एकतीस मार्च दोन हजार चोवीस या कालावधीसाठी असून ग्राहकाला एक रुपये ते एक लाख इतक्या फरकाच्या रकमेसाठी मुद्रांक शुल्कात ऐंशी टक्के आणि दंडामध्ये ऐंशी टक्के माफी तसेच एक लाखापेक्षा जास्त मुद्रांक शुल्कात चाळीस टक्के आणि दंडात सत्तर टक्के माफी मिळणार आहे उल्हासनगर वासियांनी या योजनेचा लाभ घ्यावा यासाठी महापालिकेच्या वतीने सभागृहात बैठक बोलवून माहिती देण्यात आली यावेळी महापालिका आयुक्त मुद्रांक शुल्क विभागाचे अधिकारी आणि शहरवासी बैठकीत उपस्थित होते महाराष्ट्र so, शासनने बहुत अच्छी योजना है क्योंकि यही योजना में मुद्रांक शुल्क दंड दोनों का माफी दिया योजना के चार तप, चार टप्पे उनका कालावधी जो है आपके डॉक्यूमेंट सबमिशन का जो कालावधि है वो एक, एक उन्नीस आ, उन्नीस सौ तो अस्सी से लेके 2020 तक के जो डॉक्यूमेंट्स आपके इंस्ट्रूमेंट है जिसमें स्टैंप ड्यूटी आपने अभी तक भरा नहीं है तो उस वो हम लोग के अभयोजना दो में आपको सबमिट करने हैं और सबमिट करने के बाद हम लोग आपको नोटिस देंगे वो नोटिस के बाद आपको सात दिन में इज इन सेवन डेज आपको शांत ड्यूटी और विद्रांग बरना है और हमारे पास लाना है उसके बाद हम लोग आपको वो डॉक्यूमेंट सर्टिफाइड करके दे देंगे सब लोगों की मांग है कि और जो एस ओ पी एस ओ पी उसके बारे में जो दी है वो बारह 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 दो हज़ार तेईस को शा, महाराष्ट्र शासन ने जो सर्कुलर निकाला है उसमें सब दिया हुआ है उसमें आ, स्कीम के जो अटिशलती है कंडीशन है वो भी है, बोरोज स्कीम कैसी चालेली वो कार्यपद्धती बी लिखी हुई होई तुम्हाला म्हणजे डॉक्युमेंटेशन त्यावेळी झालेलं आहे हे पूर्ण करण्यासाठी कोणते कोणते कागदपत्र सादर करायचे जे निष्पादन तुमचं जे इन्स्ट्रुमेंट निष्पादित निष्पादित झालेलं आहे तो निष्पादन दिनांक तुम्हाला प्रूव्ह करण्यासाठी जर समजा तुमच्याकडे प चेकबुकने पेमेंट केलं असेल तर बँकेचं स्टेटमेंट किंवा बँकेचं का बँकेकडून काही नेऊन आणलं की ही जी त्यात ते एक स्टेटमेंट लागेल किंवा मग अजून काही इन्स्ट आहे तुमच्याकडे ते फक्त इन्स जे इन्स्ट्रुमेंटवर निष्पादन प्रूव्ह होईल असा एखादा प्रूफ प्रूफ द्यायला तुम्ही तुम्हाला आवश्यक आहे शंभर टक्के कॅशवरती व्यवहार झालेला असेल तर मग तर तुमच्याकडे एखादं लागू होईल ना बाय लागू होणार असं नाही तुम्हाला फक्त त्याच्याबद्दल साठी इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरे काय तुमचं असेल त्यावेळेचं तर तुमचं निष्पादन फक्त प्रूव्ह झालं पाहिजे त्या त्या दिवशी कारण की तुम्हाला त्या दिव त्यावेळेचं मूल्यांकन लागणार आहे आणि त्यावेळेचं स्टॅम्प ड्युटी तुम्हाला त्याच्यावर आपली सर योजना उल्हायत्न रहे पूर्ण प्रयत्न आम एक विंडो सुरू करो शुल्क अभय योजना दो हज़ार तेईस शासन की तरफ से जाहिर की गई है और हमारे उल्लासनगर सिटी के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है क्योंकि हमारा जो सिटी है यहाँ पे कैसे प्रॉब्लम है इलीगल कंस्ट्रक्शन के फिर जो और भी जो की इमारत है वगैरह हम सभी को पता है और ये इस योजना का सबसे ज़्यादा लाभ शायद उल्लासनगर में हो सकता है इसको ख्याल में रखते हुए ये आज का ये यहाँ पे एक चर्चा सत्र आयोजित किया गया था और इसमें हमारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के जॉइंट जॉइंट जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ़िसर जो है वो खुद आए हैं जामड़े साहब उनकी टीम भी यहाँ पर आई है यहाँ पे बहुत सारे पब्लिक भी आई है और बहुत सारे यहाँ पे आ, तो कुछ कन्फ्यूजन्स भी लोगों में था और इसको दूर करने की सर ने पूरी कोशिश की है और बहुत सारे मुद्दे यहाँ पे क्लियर क्लियर हुए हैं एक सार ये था चर्चा सत्र का कि ये जो प्रोसीजर है सिंप्लीफाई होना चाहिए जैसे ज़्यादातर लोगों ने कहा है और लोगों के मन में ये भी शंका थी कि शायद पूरे पूरे डॉक्यूमेंट हमको देना पड़ेगी क्या तो उसके बारे में भी उसके बताया गया है कि जो आपका एग्जीक्यूशन जो प्रूव होता है वो वो प्रूव करने के लिए जो मिनिमम डॉक्यूमेंट है उसकी ज़रूरत है सभी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है उसके अलावा यस के बारे में इसका जो प्रोसीजर होना चाहिए उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है और कॉरपोरेशन uh, की तरफ से ये जो यस ओ जो सरकार की तरफ से आई है हम उल्लासनगर कॉरपोरेशन आज अपने सिटी में जो कुछ व्हाट्सएप ग्रुप है जैसे आ, मीडिया के ग्रुप हैं फिर पॉलिटिशियंस के ग्रुप है एक नगर सेवकों के ग्रुप है बहुत सारे ग्रुप है ये सभी ग्रुप पर जो है ये यस आज ही डालेगी दा, एक मांग डिपार्मेंट्स डिपार्टमेंट का ये भी किया गया है कि अपने उल्लासनगर में उसका अगर दो तीन ऑफिसर यहाँ पे बिठाए जाते हैं तो उल्लासनगर के लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा उसके बारे में भी जामले साहब ने काफ़ी पॉजिटिवली उस पर निर्णय लिया है उनको उनके जो डिपार्टमेंट्स है उनके जो हायर ऑफिसर्स हैं उनसे बात करके उस दिशा में भी वो डेफिनेटली वैसा कदम उठाएंगे ऐसा हम अपेक्षा रख रहे हैं इन ऑल आज बहुत देर तक काफ़ी डिस्कशन हुआ जो कुछ मन में शंकाएँ कुशंकाएँ थी उसका यहाँ पे निराकरण करने की कोशिश की गई है और मैं समझता हूँ कि ये जो अभय योजना है इसका हमारे सिटी ने ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लेना ज़रूरी है क्योंकि शायद पूरे महाराष्ट्र में हमारी जो परिस्थिति है अलग और सिटी से अलग है इसलिए हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है कि हम इसका लाभ लें और ये जो स्टैंप ड्यूटी की जो अभय योजना है उसको हम रिस्पॉन्ड करें उसको प्रतिसाद दें ताकि ये जो डॉक्यूमेंट्स है आगे जब हम रिडेवलपमेंट की बातें होगी क्लस्टर की बातें होगी परमिशन्स की बातें होगी उस वक्त ये डॉक्यूमेंट बहुत काम को आएगी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी बनाना है उस वक्त ये सभी काम को आएगा तो इसलिए मैं सभी से आह्वान करता हूँ कि कृपया आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें इस डिपार्टमेंट को कोऑपरेट करें और मैं डिपार्टमेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आज उन्होंने उल्लासनगर वासियों की भावनाओं को समझा है देखा है तो उसको मद्देनजर रखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रोसीजर सिंप्लीफाई करके इसको एक्सपीडाइट करें थैंक यू सर आकाश सहाने स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताजा घड़ामोड़ स्वानंद न्यूजला सब्सक्राइब करा बेल आयकॉन वर क्लिक करा